Very good morning to class 7 students of St. Paul High School. So today we'll be learning very important chapter, that is causes and types of rainfall. So everyone must love rainfall, I believe. सबको पसंद ही होगा rainfall, but I don't like rainfall. I like winters. Okay, everyone has their own choice. Okay, so most of the student loves rainfall actually. Okay, so before starting this chapter, there are some terms that we must understand. Out of that, the first term is precipitation. Now, what is precipitation? Precipitation basically means state of being thrown downward. The state of being thrown downward. प्रेसिपिटेशन का बेसिक मतलब होता है जब माने कोई चीज जो ऊपर से नीचे आ रही है उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेशन. जैसे कि फॉर एग्जांपल रेन. हाउ डज दैट रेन कम्स एक्चुअली? यू सी इन द डे टाइम व्हाट हैपेंस, द वाटर वेपर इज फॉर्मिंग बिकॉज ऑफ द हीट ऑफ द sun and the land. The water vapor forms continuously, and when this water is enough in the air, very much enough in the air, and it becomes heavier. After that it becomes heavier, and so that's why it forms in the form of rain. So that forming of that rain droplets and falling down on the ground is basically known as precipitation. तो क्या सिर्फ बारिश, सिर्फ रेन आती है क्या आसमान से? नो सर, और भी बहुत सारी चीजें आती है. कैसे क्या और क्या और क्या. तो पहला है आपका रेन, जो आपने पढ़ा, मोस्ट कॉमन फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन. दूसरा है ड्रिजल, मतलब लेस इंटेंस रेन, जब मतलब रुक रुक के बारिश हो रही होती है, या ड्रॉपलेट्स उतना तेज बारिश नहीं होती है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ड्रिजल. उसके बाद स्नो भी आता है. स्नो मतलब बर्फ. यहाँ तो हम लोग एक्सपीरियंस नहीं करते. If we in Bhutan side, basically we can experience this snow drizzle in the Paro side actually. And after that, sleet, frozen rain in called sleet. जो बारिश की बूंदें जब वो जम जाती है तो उसको बोलते हैं स्लीट. उसके बाद हेल तो आपको पता होगा, जब ड्रॉपलेट्स बारिश के साथ आइस भी गिरती है ना, हार्ड प्लेट्स ऑफ आइस विद अ डायमीटर ऑफ 5 मिलीमीटर. ये एक्चुअली इसका साइज दिया हुआ है वाटर ड्रॉपलेट का. बेसिकली बोलने का मतलब हेल स्टॉर्म बोलते हैं ना हम लोग, हेल स्टॉर्म, असीना पानी आप लोग बोलते होंगे. मतलब बारिश के साथ में क्या होता है, बर्फ भी गिरते हैं, तो उसको बोलते हैं हेल. फ्रॉस्ट, द पार्टिकुलर ऑफ फ्रोजन मॉइस्चर फॉर्म्ड ऑन अर्थ सरफेस. ये एक्चुअली अर्थ सरफेस में फॉर्म होता है ये फ्रॉस्ट. ठीक है, अब बेसिक डेफिनेशन ऑफ रेनफॉल देखते हैं. रेनफॉल इज द वाटर फॉलिंग इन ड्रॉप्स ड्यू टू कंडेंसेशन ऑफ वाटर वेपर. वाटर वेपर उड़ जाता है हवा में, उसके बाद वो कंडेंस होता है इन द फॉर्म ऑफ क्लाउड्स. और जब बहुत ज्यादा मात्रा में कंडेंस हो जाता है तो फिर क्या होता है, फॉर्म होने लगता है, गिरने लगता है, मतलब इन द फॉर्म ऑफ रेन. दिस हैपन व्हेन ड्रॉपलेट्स इन क्लाउड्स कोलाइड एंड कंबाइन. उन लोग कंबाइन होंगे, कोलाइड होंगे इनटू लार्ज ड्रॉपलेट. छोटी छोटी बूंदे कोलाइड होंगी, कंबाइन होंगी और बड़ी बड़ी ड्रॉपलेट्स बनाएंगी. व्हेन दे अटेन, इतना साइज देखो, 5 मिलीमीटर टू 6.35 मिलीमीटर इन डायमीटर, and weight too heavy to the sustained by air current, they fall to the ground in the form of rain. तो इसी तरीके के रेन फॉर्म होती है. इतना मिलीमीटर का साइज बनना चाहिए वाटर ड्रॉपलेट्स का, तभी वो एज अ रेनफॉल क्या हो सकती है, ड्रॉप हो सकती है. रेन डे, a rain day is reckoned as a period of 24 hours with a least of 0.025 centimeter or more rain being recorded. किसी दिन में अगर इतना पानी अगर आए, कम से कम इतना, विथ अ लीस्ट 0.025 सेंटीमीटर, तभी उसको हम कहेंगे रेन डे. जनरल कॉजेज ऑफ रेनफॉल. तो कॉज क्या रहता है सर? तो कॉज रहने वाला है आपका ह्यूमिड एयर. एक्चुअली वाटर वेपर भी उसमें एक है. ठीक है, ये सारे कॉज है बेसिकली. पार्टिकल्स आर कॉल्ड कोल्ड क्लाउड पार्टिकल्स. दिस क्लाउड पार्टिकल फ्लोट अबव द एयर. द मास ऑफ द इनन्यूमरेबल पार्टिकल आर नोन एज क्लाउड्स. तो बेसिकली क्लाउड्स फॉर्म होना पड़ेगा. वाटर वेपर जब इन लार्ज अमाउंट होते हैं तो वो क्लाउड्स बनाते हैं, बहुत ज्यादा क्लाउड्स. तो वो क्लाउड्स जब बहुत ज्यादा हो जाते हैं और वो वाटर ड्रॉपलेट्स कंटिन्यूसली मिक्स होने लगती है, तो उसके बाद वो क्या होता है, ड्रॉप में शुरू हो जाता है. ठीक है, यूनिट्स ऑफ रेनफॉल. रेनफॉल इज ऑलवेज मेजर्ड इन सेंटीमीटर और मिलीमीटर. हम लोग रेनफॉल नाप सकते हैं किसमें और किसमें, या तो हम सेंटीमीटर में नापेंगे या तो हम मिलीमीटर में नापेंगे. ओके, मेजरिंग रेनफॉल. क्या हम रेनफॉल को कोई इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर सकते हैं? हाँ,
तो वो क्या है, रेन गेज। क्या बोलते हैं उसे, रेन गेज। Causes and types of rainfall. Okay, it has already been told that the air rises and cool, that the water vapor condense and fall on the earth in the form of rain. हमने ये पढ़ा, अभी समझा। Hence accordingly rainfall is considered to be of three types. कौन सा टाइप है? By convection, by push against the mountain slope, by the mixture of air masses. The rainfall can therefore be divided in the following types on the basis of the mention of the air rising. Conventional rainfall, ओरियोग्राफिक रेनफॉल एंड साइक्लोनिक और फ्रंटल रेनफॉल। थ्री बेसिक टाइप्स है। कौन से? नंबर वन इज कन्वेंशनल रेनफॉल, ओरियोग्राफिक रेनफॉल एंड साइक्लोनिक रेनफॉल। सबसे पहले समझते हैं कन्वेंशनल रेनफॉल। ओके, दिस टाइप ऑफ रेनफॉल इज मोस्ट कॉमन इन दोज रीजन दैट आर इंटेंसली हीटेड either during the day as in the equatorial region or in the summer as in the temperature interiors. When the earth's surface is heated by the conduction, moisture laden vapor rises because heated air always expands and become lighter. In ascending, its water vapor condense into cumulonimbus cloud with a great vertical extent. This reaches to its maximum in the afternoon when the conventional system is well developed. Hot rising air has great capability to hold moisture, which is abundantly in region of high relative humidity. As the air rises, it cools, and when the saturation point is reached, torrential downpour occurs, often accompanied by thunder and lightning. तो क्या होता है बेसिकली, कन्वेंशनल रेनफॉल उसे कहते हैं, मतलब उन जगह में होता है जो जगह बहुत ज्यादा हीट है, जहां बहुत ज्यादा ह्यूमिड रहते हैं। तो वहां पर क्या होगा, हीट ज्यादा होने के कारण क्या होगा, वाटर वेपर ज्यादा फॉर्म होगा। वाटर वेपर ज्यादा फॉर्म होगा तो क्लाउड्स ज्यादा फॉर्म होंगे। क्लाउड जब ज्यादा फॉर्म हो जाते हैं और एक सैचुरेशन पॉइंट पहुंच जाता है, उस सैचुरेशन पॉइंट पहुंच जाने के बाद क्या हो जाएगा, वाटर फ्लोट हैवी हो जाएंगे और उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद उन लोग रेनफॉल करना शुरू हो जाएगा। बिकॉज वार्म एयर इज लाइटर, एज इट इज लाइटर इट विल कंटेन more amount of water, that is water vapor. So that's why this conventional rainfall will form. Region of conventional rainfall is very common in equatorial region, the area which is near the equator. Okay, the near the equator, आपके पास यहाँ डायग्राम है, this equator, this is the equator, the areas which are near the equator. जो जगह देखिए, अफ्रीका आता है आपका, थोड़ा इंडिया भी है आपका, यहाँ पर मलेशिया, थाईलैंड, ठीक है। These are the area which are near the equator. So these are the favorable condition. The area which have the equator region, it occurs almost every day in the afternoon, hence also called the 4 o'clock rain. ऐसा जगह जो इक्वेटर का बहुत पास है, उधर हर दिन 4 बजे 4 o'clock rain कहा जाता है, क्योंकि हर दिन 4 बजे उधर पानी बारिश होती ही है। अब दूसरा समझते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है आपका ओरियोग्राफिक रेनफॉल. ओरियोग्राफिक रेनफॉल occurs when the air is forced to ascend the slope of the mountain range of the plateau which lies in the path. The most wind coming from the sea rises up along the sea of the land and comes in contact with the cool upper atmosphere. The rising air cools and condensation take place, which result in rainfall. The type of rainfall is called relief rainfall, as it occurs due to the presence of mountain which forces the air to rise up. The windward slope receives maximum rainfall while the leeward side remains rainless. Hence the leeward side is known as rain shadow रीजन. तो समझते हैं इसको ओरियोग्राफिक रेनफॉल. अब देखें, कभी कभी ऐसा होता है कि क्लाउड सब आते हैं कंटिन्यूअसली और वो बिकॉज ऑफ माउंटेन एंड बिकॉज ऑफ प्लेटू एक जगह स्टक हो जाते हैं. ठीक है, स्टक हो जाते हैं मतलब क्या, फॉर एग्जाम्पल समझते हैं, अगर माउंटेन है, मेरा ड्राइंग उतना कुछ खास नहीं है, तो क्लाउड्स फॉर्म हो रहे हैं. ठीक है, क्लाउड्स फॉर्म हो रहे हैं. ठीक है, खतरनाक ड्राइंग बना रहे हैं हम. क्लाउड्स फॉर्म हो रहे हैं, क्लाउड्स उस तरफ नहीं जा पा रहे. ठीक है, क्लाउड्स एक साइड में फॉर्म हो जा रहे हैं कंटिन्यूअसली. तो क्या हो जाएगा, इन लोग बारिश करेंगे यहाँ पर, क्योंकि बहुत ज्यादा क्लाउड फॉर्म हो जाएंगे. तो क्या हो जाएगा, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर वेपर. सो लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर वेपर विल डू व्हाट, विल हेल्प इन रेनफॉल. सो ये जगह जहां बारिश हो रही है, तो इस जगह को बोलेंगे रेन शैडो रीजन. इसको क्या बोलेंगे, रेन शैडो रीजन. जिस जगह पे बारिश हो जा रही है, किसके कारण, माउंटेन के कारण. सिर्फ माउंटेन के कारण नहीं, प्लेटू के कारण भी हो सकती है. तो ये था आपका ओरियोग्राफिक रेनफॉल. तो ऐसा कहां पर होता है, मालाबार. देखिए, मालाबार रिसीव 625 सेंटीमीटर ऑफ एनुअल रेनफॉल. व्हाई डज मालाबार रिसीव मोर रेन देन पुणे. मालाबार एक रीजन है, ठीक है, तो वहां पर वो वेस्टर्न घाट्स में आता है,
उसको ज्यादा बारिश क्यों होता है? बिकॉज ऑफ दिस प्लेटू ओनली बेसिकली। ओके, रिसीव 625 एनुअल रेनफॉल लाइज इन द विंडवर्ड साइड ऑफ द वेस्टर्न घाट्स, while Pune receive only 662 centimeter of annual rainfall lies on the leeward side. Similarly, the southern slope of the Himalaya receive heavy rainfall from the summer monsoon when the northern slopes facing Tibet remains dry. तिब्बत में एक जगह है, उधर पे क्या होता है, उधर पे सदर्न वेस्टर्न साइड पे बारिश हो रही है और ईस्टर्न नॉर्दर्न साइड में बारिश नहीं हो रही है, क्योंकि क्लाउड्स जो है वो स्टक हो जा रहे हैं बिकॉज ऑफ माउंटेन्स। ओके, माउंटेन्स एंड प्लेटूज, तो ऐसा होता है कुछ रीजन। अब हम बात करते हैं फ्रंटल रेनफॉल के बारे में। वार्म एयर एंड कोल्ड एयर आर ऑफ डिफरेंट डेंसिटीज। पता है हमें, तो वार्म एयर विल हैव more amount of water vapor, whereas cold air will not have more amount of water vapor. ठीक है, of different densities and do not mix well. When a warm air mass and a cold air mass meet, the warm air being lighter is forced over the heavier cold air. The warm air cools or rises. The moisture in it condenses on cooling beyond the saturation point, forming cumulus clouds. These clouds bring heavy rain as the rain is associated with cyclone. It is called cyclonic rainfall. तो साइक्लोन ऐसा जब बारिश, हवा, आंधी तूफान आता है आपका, तो साइक्लोनिक रेनफॉल का एग्जांपल है। जब तूफान के कारण, वेरी हैवी रेनफॉल के कारण क्या हो जाता है, वेरी हैवी स्टॉर्म के कारण रेनफॉल हो रहा होता है। ठीक है, साइक्लोनिक रेनफॉल। रीजन ऑफ कौन सी जगह पे होता है? दिस टाइप ऑफ रेनफॉल ऑकर मेनली इन द टेम्परेट जोन, जो कि हमारा है, ठीक है, और ट्रॉपिकल जोन्स। India lies in these temperate zones. The distribution of rainfall of the earth depends on location of the season. Depends on the location, मतलब किस जगह पर है उसके हिसाब से डिपेंड करते हैं। इवापोरेशन इज हाई, जहाँ इवापोरेशन हाई होता है वहाँ रेनफॉल भी हाई होगा, 200 सेंटीमीटर। टेम्परेचर और रीजन, जो जगह में टेम्परेचर ज्यादा है, कम है, उसकी वजह से भी आपका इफेक्टेड होगा। उतना ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज्यादा हो जाएगा तो फिर वो डेजर्ट रीजन में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम लास्ट बात करते हैं व्हाट इज आइसोहेड्स। ठीक है, और हम ये बात, सॉरी मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज छोड़ रहा था। माउस सिंड्रोम नियर चेरापूंजी, दिस इज द रीजन विच रिसीव हाईएस्ट रेनफॉल। कितना मिलीमीटर है? 13,922 मिलीमीटर इन द वर्ल्ड। इतना ज्यादा रेनफॉल क्यों होता है? बिकॉज वहां पर है माउंटेन्स, हिमालयन माउंटेन्स है, और वो हिमालयन माउंटेन्स क्लाउड्स को बहुत ज्यादा अमाउंट में ब्लॉक करते हैं, तो इसलिए उस रीजन में इतना ज्यादा बारिश होती है। ठीक है, हम लास्ट बात करें व्हाट इज आइसोहेड। आइसोहेड मीन्स, आइसो मीन्स इक्वल, हेड मीन्स रेनफॉल, इक्वल रेनफॉल। Isoheads are lines of equal rainfall. The line joining places having the same average or monthly rainfall. The line are drawn at uniform intervals. ये लाइंस हम एक्चुअली बनाते हैं ताकि हम समझ सके कौन कौन से रीजन का सेम अमाउंट ऑफ रेनफॉल होता है। ठीक है, इंडिया में भी ऐसी बहुत सारी जगह होगी जहां पर सेम अमाउंट ऑफ एनुअल रेनफॉल होता होगा, तो वो आइसोहेड्स में आएंगे। ठीक है, तो ये हो गया चैप्टर खत्म एक्चुअली। तो आपका काम क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स कर लीजिएगा। नॉलेज, ये डेफिनेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। रेनफॉल, कन्वेंशनल रेनफॉल, ओरियोग्राफिक रेनफॉल, साइक्लोनिक रेनफॉल, ये सारे डेफिनेशन लिख लीजिएगा। और आप ये 2 क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो, अगर आपको मिल जाना चाहिए। वैसे ये डायग्राम ही है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कर लीजिएगा। और यह चैप्टर आपका खत्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इफ यू मस्ट गो थ्रू वंस एंड ट्वाइस of this video, you will understand. Okay, and still if you face any problem, you can contact me. I will try to help you as soon as possible. Thank you.